हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल शिवम ब्लॉग 96। और भाई आज जो है हमने अपनी बाइक डोमिनार 400 के अंदर एससी प्रोजेक्टर फिट किया है। इंस्टॉल मैं कर चुका हूं और इससे पहले मैंने एक्रापोविक एग्जॉस्ट अपनी बाइक के अंदर इंस्टॉल किया था। तो अगर उसकी वीडियो देखनी है तो आप मेरे चैनल पे विजिट कर सकते हो। आज मैं आप लोगों को एससी प्रोजेक्टर का साउंड सुनाने वाला हूँ। तो पहले हम इसको यहाँ पर नॉर्मल स्टार्ट करके देखेंगे, फिर आरपीएम के हिसाब से इसके साउंड को टेस्ट करेंगे। तो चलिए करते हैं बाइक को स्टार्ट। तो करते हैं अपनी बाइक को स्टार्ट और देखते हैं कि एससी प्रोजेक्टर एग्जॉस्ट में किस तरीके का साउंड आता है। ये 2000 आरपीएम पे है। तो नॉर्मल थ्रॉटल में कैसा साउंड है ये आप लोगों को पता लग गया। अब हम लेंगे अपनी बाइक का एक फ्लाई बाय, जिससे कि आपको पूरा अंदाज़ा लग जाए भाई एससी प्रोजेक्टर में किस तरीके का साउंड आता है। इससे पहले जो वीडियो बनाई थी हमने एक्रापोविक एग्जॉस्ट के साथ में, तो उसमें भी हमने फ्लाई बाय लिया था अपनी बाइक का, तो काफ़ी अच्छा साउंड आया था। तो चलते हैं लेके बाइक को और एक फ्लाई बाय लेते हैं, तब पता लगेगा कि एससी प्रोजेक्टर का साउंड किस तरीके का है। फ्लाई बाय तो जो एससी प्रोजेक्टर है उसके अंदर ज़्यादा क्लियर साउंड है और पिकअप पे भी एससी प्रोजेक्टर लगवाने से ज़्यादा फर्क पड़ता है। एक्रापोविक लगाने से थोड़ा साउंड भी कम मिलता है, आपको साउंड में क्लियरिटी भी कम मिलती है। अगर एससी प्रोजेक्टर लगाएंगे तो वहाँ पे आपको बेस भी थोड़ा ज़्यादा मिलता है, और जब आप ज़्यादा थ्रॉटल करते हैं बाइक के अंदर तो वहाँ पर आपको साउंड भी काफ़ी क्लियर मिल जाता है। तो वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना। जय हिंद, जय भारत, और कमेंट करके ज़रूर बताना भाई साउंड आपको कैसा लगा।